एक बूढ़ा बीमार कुत्ता सड़क किनारे अकेला पड़ा था, भूखा प्यासा और प्यार का मोहताज। जब एक छोटा बच्चा उसे देखकर रुक गया और अपनी माँ से उसे घर ले जाने की जिद करने लगा। माँ ने झिझकते हुए हाँ कर दी और पहली बार महीनों बाद उस कुत्ते को खाना, नहाना और एक नर्म बिस्तर मिला। वो कुत्ता, जिसका नाम उन्होंने मोटी रखा, उस बच्चे से ऐसा जुड़ गया कि हर रात उसके पैरों के पास सोता और उसकी हर मुस्कान में खुद की दुनिया देखता। सालों बीत गए, बच्चा बड़ा हो गया और मोटी बूढ़ा, लेकिन अपने आखिरी सांस तक उसने उसी बच्चे की आंखों में वही पुराना प्यार देखा जिसने उसकी टूटती दुनिया को फिर से जोड़ा था।